अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज सुबह मैं जब उठा तो कुत्तों की भौंकने की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा आ रही थी। तो जब मैं बाहर निकला तो देखा कि जो मेरे खरगोश हैं, जो कुछ दिन ही पहले मैं लाया था, वो कमरे से बाहर आए हुए थे। तो जो मेरे कुत्ते हैं वो काफ़ी उन्होंने शोर डाला हुआ था, तो वो भौंक रहे थे उन्हें काफ़ी ज़्यादा, और कमरे से बाहर आने की कोशिश कर रहे थे, इन्हें मारने की कोशिश कर रहे थे। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देख लिया। और फिर मैं फ्रेंड्स ये देखें, काफ़ी गुस्से से बैठी हुई है, खरगोशों को देख रही है। ये खरगोश भी इनकी आवाज़ सुनकर थोड़ी सी सहम गए हैं। वो देखें कितने गुस्से से देख रही है ये। काफ़ी डर गए हैं ये। Kaplan się. Kaplan się.
Tetap masih.